मित्रों, इंटरनेट भरा हुआ है आधी अधूरी जानकारी, झूठी बातें और प्रोपेगेंडा से। सुरक्षित, कारगर और आजमाए हुए सटीक घरेलू नुस्खों के लिए और आपकी सेहत से जुड़ी संपूर्ण जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं होगी। कई वीडियोस यूट्यूब पर कफ एंड कोल्ड पर हैं। कोई काली मिर्च खिला रहा है, कोई लौंग खिला रहा है, कोई अदरक का काढ़ा बना रहा है। ना तो किसी ने सही तरीका बताया, कोई अधूरी जानकारी दे रहा है, तो कोई पूरा इलाज नहीं बता रहा है। मैं इस वीडियो में जो दवा आपको यानी कि जो प्राकृतिक उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, उससे न केवल आपको सर्दी जुकाम ठीक होगा, बल्कि आपकी इम्यूनिटी भी इतनी बढ़ जाएगी कि पूरे साल आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा। यदि आपके ड्राई कफ है और नाक बंद रहती है, नाक अंदर से सूखी हुई है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो देशी गाय का शुद्ध घी नाक में सूंघना है, यानी एक एक बूंद नाक में डालनी है। नाक आपकी तुरंत खुल जाएगी। गीला जुकाम है तो जितना निकाल सकते हो अच्छा है। ऊपर खींचने से ही शरीर के अंदर वापस जाएगा और ज़्यादा खराबी पैदा करेगा। आप अमृत धारा सूंघ सकते हैं, इससे आराम मिलेगा। कभी भी नाक खोलने वाली नेजल ड्रॉप का इस्तेमाल ना करें, केवल इमरजेंसी में इसका यूज़ करें। शक्कर यानी कि शुगर का प्रयोग बंद कर दें। गुड़ व शहद का अधिकाधिक उपयोग करें। शक्कर का प्रयोग करते रहने से आपका कफ कभी भी ठीक नहीं होगा। आपको दूध नहीं लेना है, चाय ले सकते हैं। दही नहीं लेना है, छाछ नहीं लेनी है। छाछ यदि लेनी भी हो तो हल्दी डाल के या हल्का गर्म करके पी सकते हो। खांसी चलने पर अदरक का टुकड़ा मुंह में रखें या शहद पी लें। रेमेडी फॉर कफ एंड कोल्ड, उसमें जो पाउडर मिक्स बनेगा उसमें पहला इंग्रेडिएंट हमारा है तुलसी पंचांग का पाउडर। ये तुलसी के पूरे पौधे का पाउडर है। इसकी जगह आप तुलसी ड्रॉप्स भी यूज़ कर सकते हैं। त्रिकुट पाउडर, जिसके अंदर की काली मिर्च, सौंठ और पीपल, सौंठ यानी कि सूखी हुई अदरक, इन तीनों का ये एक मिश्रण है। ये बना बनाया भी बाजार में आयुर्वेद की दुकान पे आपको मिल जाएगा। तीसरा इंग्रेडिएंट टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी का पाउडर है। ये आधा आधा और चौथाई चम्मच एक वक्त की डोज है, एक एडल्ट के लिए। इसे पाउडर मिक्स को आपको शहद के साथ सुबह और शाम को लेना है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मोस्ट इम्पोर्टेंट काम, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।